हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका पूजा कार एसी यूट्यूब चैनल में। जैसे कि आप देख सकते हैं, टैगो एक्सीडेंटल गाड़ी हम इसको रिपेयर करने वाले हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, डिग्गी और बम्पर दोनों क्वार्टर पैनल एक्सीडेंटल है, तो हम डिग्गी और बम्पर नया डालने वाले हैं और दोनों क्वार्टर पैनल रिपेयर करने वाले हैं। हाँ, तो जैसे आप देख सकते हैं, हमने बम्पर खोल दिया है। ये पीछे का बैक पैनल ज़्यादा मार लगने की वजह से हम इसको रिप्लेस करने वाले हैं। अभी डेंटिंग का काम चालू हो गया है। तो दोस्तों, हमने ये दोनों पैनल कट करके निकाल दिए हैं। हाँ, तो हमने फ्लोरिंग बिठा दिया है। दोनों क्वार्टर पैनल रिपेयर करके लाइन लेवल लाके फ्लोरिंग और बैक पैनल जोड़ दिया है। और
और इतना होने के बाद रबर पेंट मार दिया है हमने, नीचे से आप देख सकते हैं। हमने बॉडी सिलेंट भर दिया है ताकि वाटर लीकेज का प्रॉब्लम ना हो। हाँ तो दोस्तों, जैसे कि देख सकते हैं आप, पेंटिंग का काम चालू हो गया है। हमने पुट्टी भरना चालू कर दिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं पुट्टी भरना चालू हो गया है। पुट्टी भरने के बाद हम इसको घसाई करने के बाद एनसीलामी का काम करेंगे। हाँ तो दोस्तों, प्राइमर का काम चालू हो गया है। हाथों कलर का काम चालू हो गया है। हाथों कलर होने के बाद बेस कोट मारेंगे। बेस कोट मारने के बाद क्लियर मारेंगे।
तो दोस्तों आप फाइनल व्यू एंजॉय करो। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।